ओ देखो बच्चों, कितना बड़ा प्लेन, एयरप्लेन। अरे वाह, कितना अच्छा एलिफेंट है। वाह, ये जल्दी चलो जल्दी, हमें इस हिरन को जंगल में छोड़ना है इस ट्रैक्टर गाड़ी से। आज तो बहुत शाम हो गई है। अरे ये क्या है, यहाँ तो एक बहुत ही बड़ा बॉक्स रखा हुआ है। ये क्या है, ये तो मैजिकल बॉक्स हो सकता है। मैंने देखा था ऐसे रास्ते में अगर कोई बॉक्स पड़ा हो तो वो मैजिकल बॉक्स हो सकता है। अरे यहाँ तो एक बहुत ही बड़ा पत्थर रखा हुआ है और यहाँ पर हमारी ट्रैक्टर गाड़ी तो इस मैजिकल बॉक्स के सामने बहुत ही बड़ी लग रही है। सबसे पहले इस ट्रैक्टर गाड़ी को हम लोग थोड़ा सा पीछे कर लेते हैं। इस जानवर को तो अभी हमें जंगल में छोड़ना है, लेकिन उससे पहले इस बॉक्स में चेक कर लेते हैं। शायद से इसके अंदर हमें बहुत सारे खिलौने मिल जाए, बहुत सारे टॉयज मिल जाए। चलो इसका ईटा हम लोग हटा लेते हैं और ये देखो इसका दरवाजा यहाँ पर खुल गया है। बच्चों फटाफट से इसको हम लोग यहाँ पर ओपन कर लेते हैं और देखते हैं इसके अंदर क्या मिलेगा हमें। हाथ डालते हैं और फटाफट से चेक कर लेते हैं। अरे यहाँ पर देखो बच्चों, यहाँ तो एक बहुत ही बड़ी जीप गाड़ी है। इसके तो पहिए ब्लैक और यहाँ पर इसके शीशे भी ब्लैक हैं। वाह, कितनी अच्छी येलो कलर की जीप गाड़ी है। चलो यहाँ पर इसे हम लोग यहाँ साइड में खड़ी कर देते हैं और उसके बाद देखते हैं हाथ डाल के इसके अंदर हमें क्या मिलेगा। अरे यहाँ पर देखो बच्चों, यहाँ तो बहुत ही बड़ा एक टर्टल है। ये तो ग्रीन और येलो कलर का टर्टल है। देखो बच्चों, कितना अच्छा है। ये तो एकदम स्पंज जैसा है, दबता भी है। चलो इस जीप गाड़ी के ऊपर यहाँ पर इसको खड़ा कर देते हैं, क्योंकि ये गंदा हो जाएगा। ये जमीन पे नहीं चल सकता, ये सिर्फ पानी में तैरता है, जमीन पे बहुत ही स्लो चलता है। चलो फिर से बच्चों हाथ डालते हैं और देखते हैं इस मैजिकल बॉक्स के अंदर हमें क्या मिलेगा। ओ भाई, यहाँ पर देखो कितना अच्छा एक हमें सीएनजी ऑटो रिक्शा मिला है, जो कि ग्रीन और येलो कलर का है। वाह, इसके अंदर तो ड्राइवर बैठा हुआ है और देखो कितना बढ़िया लग रहा है ये। चलो इसे भी यहाँ पर हम लोग साइड में रख लेते हैं। चलो इसके बाद हाथ डालते हैं अंदर, देखते हैं कि और हमें यहाँ क्या मिलेगा। ओ भाई बच्चों, देखो यहाँ पर एक मुंबई बस है। इसके अंदर 8 सीटें हैं और एक ड्राइवर की सीट है, यानी कि इसके अंदर 17 लोग बैठ सकते हैं। अभी तो हमें मजा आएगा, रोड पे हमारी ये मुंबई बस चलेगी। चलो बच्चों फिर से हाथ डालते हैं और देखते हैं कि इसके अंदर हमें क्या मिलेगा। ओ वाह, यहाँ पर देखो कितना अच्छा येलो और ब्लू कलर का ट्रैक्टर है। चलो इसे हम लोग यहाँ पर साइड कर लेते हैं। देखो ये तो हमारे बिल्कुल महिंद्रा ट्रैक्टर की तरीके है। चलो बच्चों फिर से हाथ डालते हैं और देखते हैं कि इसके अंदर हमें क्या मिलेगा। देखते हैं फटाफट से। ओ भाई, कितना बड़ा व्हाइट एंड ग्रीन कलर का बैली ट्रक, और इसके पहिए देखो बच्चों कितने बड़े हैं। कितना अच्छा ट्रक है। इसके शीशे देखो पूरे जेड ब्लैक हैं और इसके पीछे तो कितनी स्पेस है। और यहाँ पर इसे हम लोग यहाँ पर रख देते हैं। ये तो हमारी सारी गाड़ियों से, ट्रैक्टर गाड़ी, बस गाड़ी और टेम्पो गाड़ी से कितना ज्यादा बड़ा है। चलो एक बार फिर से हाथ डालते हैं, शायद से इसके अंदर हमें और अच्छी अच्छी टॉयज मिल जाए और अच्छा अच्छा सामान मिल जाए यहाँ पर हमें। ओ देखो बच्चों, कितना बड़ा प्लेन, एयरप्लेन। इसे हम लोग जहाज भी कहते हैं। ये है एक एयरप्लेन। कितना बड़ा है बच्चों, देखो इसका नाम भी देखो एयरपोर्ट पावर है। और इसे हम लोग साइड में रख के देखते हैं कि ये कितना बड़ा है। इसे हम लोग यहाँ पर अपनी ट्रक गाड़ी पे रख देते हैं। देखो ट्रक गाड़ी से भी कितना ज्यादा बड़ा है ये तो उड़ाने में बहुत ही मजा आएगा। और यहाँ पर देखो हाई स्पीड लिखा हुआ है, इसका मतलब ये बहुत ही तेज स्पीड से उड़ेगा। चलो एक बार फिर से हाथ डालते हैं और देखते हैं कि इस मैजिकल बॉक्स के अंदर हमें और क्या मिल सकता है। यहाँ पर देखते हैं। अरे यहाँ पर तो हमें एक मुर्गा मिल गया है। देखो इसकी आवाज सुनो, इसकी आवाज भी होती है। ये मुर्गा तो बहुत ही अच्छा लग रहा है देखने में। चलो हम लोग एक मिनी जू बनाएंगे जिसमें इस मुर्गे को रखेंगे, एक फार्म बना लेंगे। अब इस हिरन को भी नहीं छोड़ेंगे, इसको भी अपने फार्म में रख लेंगे। चलो देखते हैं कि अब हमें अंदर क्या मिलता है। अरे वाह, कितने सारे जानवर मिल गए हम लोगों को यहाँ पर। चलो चेक कर लेते हैं क्या है। अरे ये तो एक जेब्रा है, ये तो घोड़े की तरीके का होता है और ये व्हाइट और ब्लैक कलर का होता है। चलो इसे साइड में रख लेते हैं और देखते हैं दूसरा जानवर हमें क्या मिला। अरे ये तो एक जंगली भेड़िया है, जिसे वुल्फ कहते हैं। ये बहुत ही खतरनाक होता है। इसे भी हम लोग यहाँ पर रख लेते हैं और चेक कर लेते हैं कि ये क्या चीज है। अरे ये तो एक हिप्पो है, जो कि पानी में रहता है और तरबूज खाता है। चलो इसे भी यहाँ साइड में रख लेते हैं। देखो बच्चों, 3 और एक ये 4 हमें जानवर मिल गए हैं, जिसको हम लोग अपने फार्म में रखेंगे। अब चलो हाथ डालते हैं इसके अंदर और चेक कर लेते हैं कि हमें यहाँ पर अब क्या मिलेगा। ओ बच्चों देखो, कितनी बढ़िया मुंबई बस मिली है। एक और मुंबई बस हो गई हमारे पास। देखो बच्चों, हमारे पास एक येलो कलर की पहले से मुंबई बस थी और अब एक और हो गई है, जिसमें हम लोग बहुत सारी सवारियां बढ़ेंगे, रोड पे चलाएंगे, मजा आ जाएगा इसे चलाने में।
और देखते हैं बच्चों इस मैजिकल बॉक्स के अंदर अब क्या मिलने वाला है हम लोगों को। अरे देखो कितनी बड़ी ट्रेन, अरे ये देखो इधर से देखो, इसमें तो एक येलो कलर का, एक ग्रीन कलर का, एक ऑरेंज कलर का, तीन तीन डिब्बे हैं। साथ में यहाँ पर एक इंजन है जो कि पिंक कलर की है, और साथ में यहाँ पर 12 पहिए लगे हुए हैं। और चलो इस ट्रेन को हम लोग यहाँ पर खड़ा कर लेते हैं और फिर से हाथ डाल के चेक कर लेते हैं कि इसके अंदर हमें और क्या मिलेगा। चलो फटाफट से देखते हैं कि इसके अंदर क्या है। ओ भाई यहाँ पर एक और ब्लू, नहीं नहीं ये तो ब्लू नहीं है, ये तो रेड और येलो कलर का ट्रैक्टर है। वाह भाई वाह, हमें तो तीन तीन ट्रैक्टर मिल गए, यहाँ पर 3 महिंद्रा ट्रैक्टर हो गए। देखो बच्चों 1 2 3। चलो एक बार फिर से हाथ डाल लेते हैं, शायद हमें और मिल जाए तो मजा ही आ जाएगा। अरे बच्चों देखो, यहाँ पर तो एक और येलो कलर का महिंद्रा ट्रैक्टर है, लेकिन इसकी तो ट्रॉली नहीं है। चलो कोई बात नहीं, यहाँ पर इसे खड़ा कर लेते हैं, शायद से इस बॉक्स के अंदर इसकी ट्रॉली भी मिल जाए। चलो फटाफट से हाथ डालते हैं और देखते हैं कि क्या मिलेगा अब इसके बाद हमें यहाँ पर। अब यहाँ पर देखते हैं, ओ बच्चों देखो कितने ढेर सारे एनिमल फिर से हमें मिल गए। चलो एक एक करके चेक कर लेते हैं क्या क्या मिला हमें। अरे यहाँ तो एक शेर है, शेर तो बहुत ही खतरनाक होता है, इसे हम लोग जल्दी से नीचे रख लेते हैं। इसके बाद देखते हैं हमें क्या मिला। अरे ये तो एक बहुत ही प्यारी सी गाय है जिसे काऊ कहते हैं, वाइट एंड ब्लैक कलर की है। चलो इसे भी हम लोग यहाँ पर खड़ा कर देते हैं, ये तो हमारे मिनी ज़ू में बहुत ही अच्छी काम आने वाली है। अरे यहाँ पर देखो लंबी गर्दन वाला जिराफ भी है, जिराफ की गर्दन बहुत ही लंबी होती है जिससे ये ऊंचे ऊंचे पेड़ों पे लगी पत्तियां भी खा लेते हैं। चलो इसे भी यहाँ पर हम लोग खड़ा कर देते हैं। यहाँ तो देखो हमारे सारे जानवर नीचे सो रहे हैं, चलो इनको सोने देते हैं क्योंकि मैजिकल बॉक्स के अंदर बहुत दिनों से ये बंद थे, तो अब बाहर निकल कर ये सो गए हैं। कोई बात नहीं, अंदर चल के हम लोग फिर से चेक कर लेते हैं हाथ डाल के कि हमें अब और क्या मिलने वाला है। यहाँ पर देखो 1 2 3, और देखो फिर से हमें एनिमल मिल गए। वाओ बच्चों, कितने सारे एनिमल मिले हैं। चलो एक एक करके चेक कर लेते हैं क्या क्या मिला है। सबसे पहले तो देखो हमें मिला है एक टाइगर। ओ वाओ, कितना अच्छा टाइगर है। इस टाइगर को जल्दी से हम लोग यहाँ नीचे गाड़ी पर बैठा देते हैं, और उसके बाद देखो हमें क्या मिलता है। अरे वाह, कितना अच्छा एलिफेंट है। वाह, ये तो बहुत ही ताकतवर होता है, इसकी सूंड और दांत तो देखो बच्चों कितने बड़े बड़े हैं। चलो यहाँ पर इसे भी हम लोग यहाँ ट्रैक्टर गाड़ी पे बैठा देते हैं। इसके बाद देखो हमें क्या मिला। अरे यहाँ पर तो एक बहुत ही खतरनाक गेंडा है, यहाँ पर देखो इसकी कितनी खतरनाक सींग है, ये तो बहुत ही खतरनाक होते हैं। इसे भी जल्दी से यहाँ नीचे हम लोग खड़ा कर देते हैं और चेक कर लेते हैं कि इस मैजिक बॉक्स के अंदर अब क्या मिलेगा हम लोगों को हाथ डालने के बाद। और यहाँ पर देखो बच्चों एक ट्रॉली है, ये तो मिनी ट्रॉली है, और ये तो महिंद्रा ट्रैक्टर की ट्रॉली लग रही है हमें। चेक करते हैं कि अरे हाँ याद आया, हमें तो एक ट्रैक्टर मिला था जिसमें ट्रॉली नहीं थी, ये देखो बच्चों। चलो इस ट्रैक्टर की ट्रॉली हम लोग यहाँ पीछे फिट कर देते हैं ताकि ये भी अपना पूरा कंप्लीट हो जाए। ये देखो बच्चों, ये तो ट्रॉली इसमें लग गई। अब हमारे पास 4 महिंद्रा ट्रैक्टर हो गए हैं। अब चेक कर लेते हैं कि इसके अंदर और क्या मिलेगा हम लोगों को। अरे यहाँ तो कुछ नहीं बचा, अरे नहीं, यहाँ कोने में एक तेंदुआ सो रहा है, इसे भी चेक कर लेते हैं हम लोग। अरे कितना खतरनाक तेंदुआ है, ये देखो बच्चों कितना खतरनाक। इसे भी जल्दी से नीचे रख लेते हैं और देखते हैं कि इस गत्ते के अंदर क्या है। अरे मैजिकल बॉक्स के अंदर तो अब कुछ नहीं बचा, सब खत्म हो गया। देखो बच्चों कितने सारे टॉयज यहाँ पर हमें मिले हैं। अगर ऐसे टॉयज आपको चाहिए तो वीडियो को लाइक जरूर से कर देना।